I hope you are doing good with your loved ones. I am Sneha and welcome to Ikai Sanand from Unit Till Infinite. We started Pure Mathematics with Real Analysis and we are doing right now Infinite Series. Today we are going to understand Positive Term Series, some of the important results regarding Positive Term Series and some tests that we can apply on Positive Term Series to find out whether the series is convergent or not. So let's just start. The very first thing about a positive term series is an observation, a general observation that one can easily understand or one can easily see is that the SOPs of the infinite series, they are monotonically increasing always. Now given a positive term series, all the terms of your given series will be positive. And if you remember, the SOPs, that is the sequence of partial sum, is nothing but the sum of the first n terms of your given series. So if I am writing the SOPs as Sn, then the first term is the first term of the series. Here series is summation un. The second term is u1 plus u2 and so on. The nth term is u1 plus u2 plus un. Now since all the terms are positive in the series, S1 must be less than or equal to S2, S2 must be less than or equal to S3 and so on. And this way I can say that the sequence of partial sum is monotonically increasing. So this is the very first observation about a series with positive terms. Now when we say that the SOPs is monotonically increasing, that means in order to understand whether the SOPs is convergent or not, all I need to do is I need to check whether the SOPs is bounded or not, right? Because we in the lectures where we were doing sequences, we had a theorem that says that if your sequence is monotonically either increasing or decreasing and bounded, then the sequence will converge. So using that, the very first thing or the very first test, aap keh sakte ho, ya very first result that you can apply on positive term series is that you just have to check whether the SOPs is bounded or not, because the SOPs will be monotonically increasing by default. So ye to ho gaya the very first thing that we want to know about a positive term series, and which is like bahut hi zyada primitive, bahut hi zyada general tha, because since they are positive term series, aap add karoge to you are increasing the terms one by one, and hence the sequence of partial sum is monotonically increasing. So ye ho gaya. If you are given with a positive term series, so sabse pehli cheez jo aap kar sakte ho to find out the characteristic of the series is that whether the SOPs is bounded or not. Just by proving the SOPs is bounded, you are done, that the SOPs will converge and hence the series will converge, right? Next comes the second thing which I have written here, that is a necessary condition for convergence. Now if you remember, in the very first video I guess we had a slide or we had a discussion about the necessary condition for convergence of any given series, and that condition is the nth term of the series must approach to zero, right? Similarly, the necessary condition for convergence of positive term series with a condition that the positive terms, they must be monotonically decreasing, right? So you cannot apply the necessary condition aise hi kisi bhi positive term series ke upar. This property will hold true only for the series with positive term, of course, and the terms are monotonically decreasing. And this condition says that if this series is positive term series with monotonically decreasing terms, then along with the nth term of the series which is approaching to zero, the limit of n times the nth term of the series will also approach to zero. So this is the condition, this is the necessary condition, that if a positive term series with monotonically decreasing terms is convergent, then the nth term will approach to zero by default, because it's the necessary condition for convergence of any given series. But along with this, you have the nth n times of the nth term of the series will also approach to zero. Now again, as I always speak with the necessary condition, that a necessary condition is कभी भी डायरेक्ट यूज करने के लिए नहीं होती, इट्स फॉर द इनडायरेक्ट यूज. व्हेनेवर यू फाइंड आउट
that the nth term of a series is not zero, you can conclude that the series is not convergent. But suppose you are given with a series with positive monotonically decreasing terms, and by chance the nth term is also zero, then you have this another condition to check that the n times the nth term is not approaching to zero, then you can say your series is not convergent. So I hope you understood. Bahut sara hai ye actually. So the very first thing that you have to check that whether your given series is of positive term, monotonically decreasing term. So very first thing, monotonically decreasing positive terms. Secondly, you have to check the nth term is approaching to zero or not, and then you have to check n times the nth term approaching to zero or not. Agar to aisa hoga that nth term is not approaching to zero, you can say your series is not convergent. By chance the nth term is approaching to zero, then you have this next condition, n times the nth term is not approaching to zero, then you can say that your given series of monotonically decreasing positive term, this series is not convergent. So ye these two are very, जो कि हम कहते हैं बहुत basic level के दो results थे जिनकी help से you can find out whether the series, so first की help से तो you can say whether the series is convergent, क्योंकि convergent or divergent if और हाँ एक और चीज विद divergent मेरे को याद आया, positive term series since the SOPS is monotonically increasing, इसके पास दो ही दो ही pattern रह जाते हैं, whether if the SOPS is bounded, तो series will converge. If the SOPS is not bounded, then the series will diverge. तो यहाँ oscillatory series जो हम कहते थे ना, oscillatory sequence कहते थे हम. If the SOPS is oscillatory, we will say the series will oscillate. But यहाँ positive term series में ये case नहीं होगा, क्योंकि the SOPS is monotonically increasing होगा ही होगा. So monotonically increasing जैसे ही कोई sequence हो जाती है, तो हमारे पास दो ही option बचते हैं. या तो उसको मैंने कोई bound दे दिया, और जैसे ही मैंने कोई बाउंड दे दिया उसको, तो हमारे पास क्या आ गया, दैट द सीक्वेंस SOPS इज कन्वर्जेंट. बट अगर मेरे को बाउंड नहीं मिल रहा, तो आई वुड से द SOPS विल डाइवर्ज, तो ऑसिलेटरी वाला तो केस आएगा ही नहीं. सो अब ये जो चीज़ें होती हैं, जो छोटी सी चीज़ है, ये आपके क्वेश्चन में ऐसे आती है गिवन अ सीरीज, और वो आपसे पूछेंगे विच ऑफ द फॉलोइंग इज, आई वुड से इज नॉट ट्रू फॉर दिस फॉलोइंग सीरीज, और वहाँ पर एक ऑप्शन लिखा होगा द सीरीज विल ऑसिलेट. तो ऑल यू नीड टू डू, बहुत ही ईजी सा कंसेप्ट हो जाएगा ये, ऑल यू नीड टू डू इज यू नीड टू चेक वेदर द सीरीज इज पॉजिटिव टर्म सीरीज, फर्स्ट थिंग. सेकेंड थिंग, SOPS इज बाउंड, अगर सिर्फ इतना भी चेक कर लोगे ना द सीरीज इज पॉजिटिव टर्म सीरीज, तो राइट अवे ये वाली चीज तो फॉल्स हो जाएगी आपकी, दैट द सीरीज विल ऑसिलेट, क्योंकि पॉजिटिव टर्म सीरीज कैन नॉट ऑसिलेट, दे विल आइदर डाइवर्ज और दे विल कन्वर्ज. तो इस तरह से जब हम कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम आप उठा करके देखोगे ना, अगर बहुत अच्छे से उसको स्टडी करोगे, तो आपको पता चलेगा क्वेश्चंस आर नॉट आउट आउट ऑफ ब्लू. कोई बहुत ऐसी अजीब सी बुक नहीं होती जिससे हम जिसे वो लोग क्वेश्चन निकाल के देते हैं. हमारी जो हमने बुक पढ़ी हुई होती है ना, वही वाली बुक से वो क्वेश्चंस बनाते हैं. बट जो क्वेश्चंस बनाने का फ्रेमिंग का तरीका होता है वो अलग होता है, और हम लोगों के कॉम्प्रिहेंड करने का तरीका अलग होता है. जैसे आप नेक्स्ट वाले टॉपिक में देखो, आप द नेसेसरी कंडीशन फॉर द कन्वर्जेंस of a positive term series with the term monotonically decreasing. तो सबसे पहली चीज, तो अगर आपको ये टेस्ट अप्लाई करना है, तो यू हैव टू कीप इन माइंड टू थिंग्स, दैट द सीरीज शुड बी पॉजिटिव टर्म एंड द टर्म शुड बी मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग. तो अब वो यहीं पर से एक क्वेश्चन बना के दे देंगे, गिवन अ सीरीज, एक आपको सीरीज लिखी हुई होगी, और उसके साथ वो बना देंगे ये वाला क्वेश्चन, दैट द सीरीज द नेसेसरी कंडीशन फॉर द कन्वर्जेंस ऑफ द सीरीज इज दीज टू कंडीशंस, राइट. देन यू हैव टू, अब उन्होंने ऑप्शन में कुछ ना कुछ ऐसा कहीं लिखा होगा दैट द कंडीशन इज नॉट ट्रू, और यू कैन नॉट अप्लाई द टेस्ट, और ऐसा कुछ कहीं पर होगा. उसका रीजन क्या होगा, दैट द टर्म्स आर नॉट मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग. सो यू जस्ट कैन नॉट अप्लाई ये वाला टेस्ट टू एनी पॉजिटिव टर्म सीरीज, यू हैव टू चेक द टर्म्स शुड बी मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग. इससे इसके अलावा इसका क्वेश्चन कैसा बनेगा, दे वुड आस्क यू सपोज फॉर अ गिवन सीरीज दीज टू कंडीशन होल्ड्स ट्रू, then the series converges, the series does not converge, you cannot say anything, the series may converge, diverge or anything like that, or the sum of the series is some finite number. तो उस केस में you have to understand that this is a necessary condition. ये दोनों zero हो जाते हैं, that does not mean
कि हम कोई किसी भी कंक्लूजन पे जंप कर जाएं दैट द सीरीज विल कन्वर्ज और दैट द सीरीज विल डाइवर्ज. सो यू वुड से इन योर माइंड दैट ओके दिस इज अ नेसेसरी कंडीशन, यहाँ से कोई भी तरीके का रिजल्ट नहीं आएगा. सो द ऑप्शन जो ये कह रहा है दैट यू नो द सीरीज में कन्वर्ज डाइवर्ज और ऑसिलेट वो वाला ट्रू हो. नाउ अगेन ऑसिलेट वाला नहीं ट्रू होना चाहिए. अगर आप वैसे सोच के देखोगे तो अगेन ये पॉजिटिव टर्म सीरीज है ना, तो पॉजिटिव टर्म सीरीज में ऑसिलेट नहीं होगा. तो ये ऑप्शन गलत होकर के वो ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा जहाँ लिखा होगा द सीरीज इज कन्वर्जेंट और डाइवर्जेंट, राइट. तो ये तो हो गए हमारे पॉजिटिव टर्म सीरीज की दो छोटी छोटी सी चीज़ें जो कि बहुत प्रिमिटिव थी, बहुत यू नो अच्छे से. अगर आप पॉजिटिव टर्म सीरीज को इफ़ यू लुक एट द पॉजिटिव टर्म सीरीज कभी शांति से बैठ करके ना, तो ये दोनों चीज़ें आपके ऑब्जर्वेशन में फटाफट आ जाती. नेक्स्ट जो दो चीज़ें हैं दैट इज आई वॉन्ट टू गिव यू टू यू नो टू सीरीज. बहुत ही आई वुड से बहुत मैं प्रिमिटिव वर्ड बहुत यूज़ करती हूँ मुझे लगता है. सो बहुत बेसिक दो सीरीज हैं जिनकी हेल्प से हम लोग बाकी की सीरीज या बाकी के टेस्ट अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है. सो द वेरी फर्स्ट थिंग इज द वेरी फर्स्ट सीरीज दैट आई वॉन्ट टू टॉक अबाउट इट समेशन आर रेज टू द पावर एन, राइट. एंड द सेकेंड वन इज वन अपॉन एन रेज टू द पावर पी. नाउ ये जो दोनों सीरीज होती हैं इनके लिए यू हैव टू कीप इन योर माइंड दैट दिस सीरीज विल कन्वर्ज इज कन्वर्जेंट फॉर आर लेस देन वन एंड दिस सीरीज विल डाइवर्जेंट फॉर आर ग्रेटर देन इक्वल टू वन. सिमिलरली दिस सीरीज विल कन्वर्ज फॉर पी ग्रेटर देन वन कन्वर्जेंट ऑब्वियसली and for p less than or equal to 1 the series will be divergent, ठीक है. ये दोनों जो प्रूफ होंगे ना या इन दोनों जो ये जो दोनों हमारे सीरीज हैं इनके जो प्रूफ होंगे उसके लिए हम लोग आगे जा करके टेस्ट अप्लाई करेंगे. बट अभी के लिए यू हैव टू कीप इन योर माइंड दैट गिवन अ सीरीज इसको कहते हैं ज्योमेट्रिक सीरीज r raised to the power n, है ना. फर्स्ट टर्म क्या होगा इसमें, अगर मैं n जीरो से स्टार्ट करूँ तो फर्स्ट टर्म होगा वन, देन आर आर स्क्वायर आर क्यूब आर रेज टू द पावर फोर एंड सो ऑन. और ये वाला कैसा होगा दैट विल डिपेंड ऑन पी, पी पॉजिटिव मतलब ग्रेटर देन वन है या पी लेस देन और इक्वल टू वन है. तो आपको ये ध्यान रखना है दैट द ज्योमेट्रिक सीरीज इट विल कन्वर्ज, ये इसकी ज्योमेट्रिक सीरीज की कन्वर्जेंस इस आर के ऊपर डिपेंड करेगी. इट विल कन्वर्ज वेन आर इज लेस देन वन एंड डाइवर्ज वेन आर इज ग्रेटर देन और इक्वल टू वन. ये वाला जो सीरीज होगा वन अपॉन एन रेज टू द पावर पी, ये तो आप ऐसे मतलब ये ना सीरीज का भगवान है, ठीक है. इसकी हेल्प से हम सारी सीरीज को कन्वर्जेंट डाइवर्जेंट प्रूव कर सकते हैं इस वाली सीरीज की हेल्प से. सो वन अपॉन एन रेज टू द पावर पी जो होगा ये कन्वर्ज करेगा डिपेंडिंग ऑन पी, पी ग्रेटर देन वन के लिए ये कन्वर्ज करेगा, पी लेस देन और इक्वल टू वन के लिए ये डाइवर्ज करेगा, ठीक है. और ये कैसे करेगा ये हम लोग आगे जब टेस्ट पढ़ेंगे ना तब बाय दी मतलब इसकी हेल्प से हम लोग टेस्ट पढ़ने वाले हैं और फिर टेस्ट की हेल्प से इसको प्रूफ करेंगे कि हाँ ये ऐसे कन्वर्ज कर जाएगा. ऑल्दो बुक्स में आपको प्रूफ बहुत अच्छे से मिल जाएगा जो क्लासिकल मेथड है, यू कैन ऑल्सो कभी भी जाकर के उसको देख सकते हो, बट वी आर नॉट इन टू दी प्रूफ्स अभी. सो ये दोनों चीज़ें हैं जो मैं आपको बताना चाहती थी. ये दो सीरीज ऐसी हैं जिसकी हेल्प से इसकी हेल्प से तो बेसिकली हम कंपेरिजन टेस्ट करेंगे. और ये जो है अगेन आई एम सेइंग इट्स ऑमनीप्रेजेंट सीरीज है ये, जैसे नेटफ्लिक्स के लिए राधिका आपते हैं ना वैसे ही ये हमारे सीरीज के लिए वन अपॉन एन रेज टू द पावर पी है. ये हर जगह मिलेगा आपको एंड विद द हेल्प ऑफ दिस वन यू नो सीरीज मैं हर किसी सीरीज को मतलब हर कोई सीरीज कहीं ना कहीं जाकर के वन अपॉन एन पी से कंपेयर कर सकती हूँ मैं, ठीक है. सो विद दिस हम एक टेस्ट पढ़ लेते हैं आज. आई गेस लंबा हो जाएगा नहीं तो वीडियो बहुत ज़्यादा, हमने पहले वाली चीज़ें बहुत सारी पढ़ ली, ठीक है. सो आफ्टर दोज टू यू नो इम्पॉर्टेंट सीरीज हमारे पास आ जाता है सबसे पहला टेस्ट फॉर पॉजिटिव टर्म सीरीज एंड दिस इज कंपेरिजन टेस्ट. ना कंपेरिजन टेस्ट है तो इसका मतलब ऑब्वियसली वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट टू सीरीज, राइट. तो गिवन टू सीरीज और यू हैव टू लाइक एक सीरीज आपको गिवन होगी और एक और आपको सोचनी होगी. सो ये जो कंपेरिजन टेस्ट है ये कैसे वर्क करेगा, गिवन टू सीरीज आपके पास दो सीरीज हैं सच दैट जो दोनों सीरीज हैं ना उनको मैं कंपेयर कर सकती हूँ. कंपेयर करने का मतलब क्या होता है, द वर्ड यू नो यू कैन कंपेयर का मतलब होता है आप एक कंक्लूजन निकाल सकते हो उस कंपेरिजन से कि एक छोटा है एक बड़ा है, ठीक है. तो मैंने यहाँ ये कंडीशन लिखी है कि अगर सपोज उन दो सीरीज के लिए मुझे एक पॉजिटिव नंबर नॉन जीरो नंबर ऐसा मिल जाए के सच दैट यू एन जो होंगे ना एवरी टर्म ऑफ द फर्स्ट सीरीज यू एन
इज लेस देन इक्वल टू के टाइम्स वी एन. अगर ऐसा आ जाए, नाउ दिस के हैज टू बी नॉन जीरो, नॉन जीरो होना चाहिए और पॉजिटिव होना चाहिए, नेगेटिव नहीं होना चाहिए. तो अगर ये कंडीशन होल्ड करेगी तो रिजल्ट क्या कहता है हमें कि अगर बड़ी वाली सीरीज कन्वर्ट करेगी ना तब छोटी वाली सीरीज कन्वर्ट करेगी, पहला रिजल्ट. और दूसरा रिजल्ट, अगर छोटी वाली सीरीज डाइवर्ट करेगी तो बड़ी वाली सीरीज डाइवर्ट करेगी. अब इसमें समझने का क्या चीज है, सबसे पहला तो पहला जो रिजल्ट देखो, इफ अ सीरीज इज कंपेरेबल, इफ टू सीरीज आर कंपेरेबल और जो बड़ी वाली सीरीज है वो कन्वर्ट कर दिए, माइंड यू दीज आर पॉजिटिव टर्म सीरीज, सो इफ दिस इज कन्वर्जेंट दैट मीन्स इसका जो एसओपीएस है वो बाउंडेड है, राइट. ईच टर्म इज बाउंडेड बाय द बिगर वाला सीरीज से बाउंडेड है ना, यू एन इज बाउंडेड बाय सम टर्म, सम पॉजिटिव नंबर मल्टीप्लाइड बाय वी एन. तो इसका क्या मतलब होगा, इसकी जो एसओपीएस होगी जो भी बन के आएगी वो भी कहीं ना कहीं बाउंडेड होगी एंड हेंस दिस सीरीज विल कन्वर्जेंट. ठीक है, तो ये हो गया फर्स्ट ना. इसको इसी रिजल्ट का दूसरा तरीका, हम दूसरे तरीके से कैसे लिख सकते हैं इस रिजल्ट को, दैट ये इफ और देन वाली कंडीशन हो गई. इफ दिस सीरीज, दैट मीन्स इफ यू एन डज नॉट कन्वर्ज देन वी एन विल नॉट कन्वर्ज, राइट. तो इसी का आई वुड से यू नो फर्स्ट का एक और टाइप आ जाएगा, इस पर्टिकुलर सेंटेंस को लिखने का एक और तरीका आ जाएगा जो हमने नेसेसरी एंड सफिशिएंट कंडीशनल स्टेटमेंट में भी पढ़ा था, दैट एवरी कंडीशनल स्टेटमेंट कैन बी रिटन इन एन नंबर ऑफ वेज. तो उसमें से एक ये हो जाएगा दैट इफ यू एन डज नॉट कन्वर्ज देन वी एन कैन नॉट कन्वर्ज. तो ये हो गया फर्स्ट पार्ट. सेकेंड दे आर सेइंग इफ द छोटा वाला सीरीज इज डाइवर्जेंट, सो जो अगर ये ही डाइवर्ज कर रहा है, इसी की जो एसओपीएस बन के आ रही है वो उस पर कोई बाउंड नहीं है, वो इंक्रीजिंग है और बढ़ती ही चली जा रही है, और ये तो जो बड़ा वाला सीरीज हो तो ऑब्वियसली उससे बड़ा है, तो उसकी तो एसओपीएस और भी बड़ी होगी. जब छोटे वाले को बाउंड नहीं मिला तो बड़े वाले को कहाँ बाउंड मिलेगा जाकर के कहीं आगे तक. तो ये कह रहे हैं अगर ये डाइवर्ज करेगी ना तो ये डाइवर्ज करेगी, बड़ी वाली सीरीज जो होगी वो डाइवर्ज करेगी. अगेन इसको हम रीफॉर्म कैसे लिख सकते हैं दूसरे तरीके से, बड़ी वाली सीरीज इज नॉट डाइवर्जेंट देन दिस विल नॉट डाइवर्ज. ठीक है, हम ऐसे लिख सकेंगे. सो ये हुआ हमारा कंपेरिजन टेस्ट, जिसको हम कंपेरिजन टेस्ट ही कहते हैं. एक्चुअली कंपेरिजन टेस्ट एक और तरीके का होता है विच इज़ लिमिट फॉर्म, जो हम नेक्स्ट में पढ़ेंगे, नेक्स्ट वीडियो में. मुझे लग रहा है बहुत बड़ी हो जाएगी वीडियो. सो आज हमने पढ़ा द वेरी फर्स्ट ऑब्जर्वेशन वॉज द एस ओ पी एस ऑफ अ पॉजिटिव टर्म सीरीज इज ऑलवेज मोनोटॉनिक, और इस ऑब्जर्वेशन से हमें पता चला दैट अ पॉजिटिव टर्म सीरीज कैन नॉट ऑसिलेट. सेकेंड हमने पढ़ा नेसेसरी कंडीशन फॉर अ पॉजिटिव टर्म सीरीज अलॉन्ग विद अ कंडीशन यू नो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर मोनोटॉनिक डिक्रीजिंग टर्म्स, उसकी हमने एक पढ़ी नेसेसरी कंडीशन क्या थी, nth टर्म भी जीरो पे अप्रोच करेगा एंड n टाइम्स nth टर्म विल ऑल्सो अप्रोच टू जीरो. फिर जो हमने यू नो पढ़ा वो थे हमारे दो वेरी इंपॉर्टेंट जो दो सीरीज थे जो हमने बाय डिफॉल्ट या फिर हम कहें कि हमें अभी याद करके रखने पड़ेंगे. वन इज द ज्योमेट्रिक सीरीज एंड अनदर जिसको मैंने भगवान का नाम दिया हुआ है कि वो है वन अपॉन एन रेज टू द पावर पी. नाउ ज्योमेट्रिक सीरीज विल कन्वर्ज डिपेंडिंग ऑन द आर, व्हेन आर इज लेस देन वन इट विल कन्वर्ज, अदरवाइज इट विल डाइवर्ज. सिमिलरली वन अपॉन एन रेज टू द पावर पी विल कन्वर्ज व्हेन पी इज ग्रेटर देन वन, फॉर पी लेस देन और इक्वल टू वन इट विल डाइवर्ज. और लास्ट में हमने पढ़ा द कंपेरिजन टेस्ट. द कंपेरिजन टेस्ट आर सेइंग इफ यू कैन कंपेयर टू गिवन यू नो टू सीरीज, तो जो बड़ा वाला सीरीज होगा अगर वो सीरीज कन्वर्ज करता है तब छोटा वाला कन्वर्ज करेगा, और अगर छोटा वाला सीरीज डाइवर्ज करता है तब बड़ा वाला सीरीज डाइवर्ज करेगा. सो विद दिस आई एम गोना स्टॉप द वीडियो. आई होप यू अंडरस्टूड द टॉपिक यू नो टुडे, और अगर आपको समझ में आया, अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ हिट द लाइक बटन. आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, अगर सब्सक्राइब कर दिया है तो यू नो बेल आइकन को भी प्रेस कर ले, सो दैट मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो आपको पता चल जाए. वेल न्यूज़ ऐसी मिली है कि CSIR जो एग्ज़ाम होने वाला है हमारा नेट का वो नवंबर में होने वाला है, सो आई एम ट्राइंग माई बेस्ट कि मैं जितनी जल्दी हो सके एटलीस्ट रियल एनालिसिस ख़त्म करवा दूँ. और अगर आपने वीडियोस देखी होंगी ना तो आपको समझ में आ रहा होगा दैट बहुत ही एग्जाम फ्रेंडली वे में मैं बता रही हूँ, और बहुत अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा अगर आपने एक बार वीडियोस देख ली होंगी तो. सो प्लीज़ कंसिडर सब्सक्राइबिंग माई चैनल इफ़ यू आर अ स्टूडेंट, इफ़ यू वॉन्ट टू डू वेल इन द एग्जाम एंड स्टार्ट प्रिपेयरिंग गाइज. बहुत कम टाइम है मुझे लग रहा है, अगर नवंबर में ही एग्जाम होगा तो, अगर नवंबर में नहीं होगा तो दिसंबर में होगा, दोनों एग्जाम साथ में करेंगे तो भी हमारे पास इतना ज़्यादा टाइम नहीं है बहुत सारे सब्जेक्ट्स एक साथ करने का. तो यू नो स्टार्ट प्रिपेयरिंग, अपने टाइम को अच्छा यूटिलाइज करो एंड यू नो टेक केयर. बाय बाय.